हेलो फ्रेंड्स, यू आर वेलकम इन वे ऑन डिजाइन। तो आज हम सीखेंगे कि कई बार क्या होता है कि हम जो भी हमारा जो आउटपुट है इमेज का वो रेंडर करते हैं, तो उसके अंदर क्वालिटी नहीं आती है, डॉट डॉट आते हैं। मतलब नॉइज ही आती है, अंदर नॉइज आता है, एकदम शार्प इमेज नहीं मिल पाता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊंगा, ये वाला आप देख सकते हैं इमेज। मैं इसको थोड़ा जूम करूंगा, देखिए आपको डॉट डॉट दिखाई दे रहे हैं, एकदम क्लियर इमेज नहीं दिखाई दे रहा है। तो ये प्रॉब्लम होती है, तब हम क्या सेटिंग करें कि ये प्रॉब्लम अपने को ना आए और एकदम अपना जो रेंडर का इमेज है वो क्लियर हो। तो चलते हैं स्केचअप की ओर और देखते हैं। तो अभी मैंने एक यही है जो मैंने आउटपुट दिया रेंडर का, आप देख सकते हैं ये कैसा है। एकदम क्वालिटी अच्छी नहीं आ रही है, एकदम दाने दाने से आ रहे हैं अंदर। तो क्या करेंगे हम, इसको मैं भी क्लोज कर देता हूँ और स्केचअप ओपन कर लेता हूँ और सेटिंग के अंदर जाऊँगा। वीडियो एसेट एडिटर के अंदर जाके अपने को जाना है सेटिंग के अंदर। सेटिंग के अंदर आपको सिर्फ दो तीन सेटिंग है वो करनी है। सबसे पहले आप यहाँ पे आते हैं तो आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, डी नॉइज। ये ऑप्शन बहुत इम्पोर्टेंट है यदि आपको एकदम अच्छा इमेज चाहिए तो। रेंडरिंग रेंडरिंग के लिए इम्पोर्टेंट है, डी नॉइज है, इसको मैं ऑन कर लूँगा यहाँ से। ये ऑन करने के बाद ये ऑन हो गया। इसके बाद अपने को आ जाना है यहाँ पे रेंडर पैरामीटर। रेंडर पैरामीटर पैरामीटर पे आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे एक नीचे ऑप्शन दिखाई देता है, नॉइज लिमिट। तो ये ऑप्शन इसलिए होता है कि जो इमेज के अंदर जो नॉइज आ रही है उसको कंट्रोल करने के लिए। तो ये जो अभी जो नॉइज लिमिट है वो है 0.1, आप देख सकते हैं। इसको मैं 0.01 कर लेता हूँ। तो काफ़ी कम हो गई है नॉइज। यदि आपको और अच्छा चाहिए तो आप और भी नॉइज कम कर सकते हैं। फिर यहाँ पे एक और आपको ऑप्शन दिखाई देता है, यदि यहाँ पे डिनोइज ऑन करते हैं तो यहाँ पे डिनोइजर करके भी ऑन होता है। ओके, डिनोइजर ऑन करेंगे तो यहाँ पे आपको वीडियो डिनोइजर सेलेक्ट करना है और यहाँ पे प्रीसेट है, उसके अंदर माइल्ड रखना है, स्ट्रॉन्ग नहीं रखना है। स्ट्रॉन्ग रखेंगे तो आपका जो रेंडर है होने में बहुत टाइम लगेगा। तो अपने को स्ट्रॉन्ग नहीं चाहिए, अपने को माइल्ड रखेंगे तो भी अपने को एक बहुत ही अच्छी इमेज मिल जाएगी और जो अभी जो इमेज के अंदर प्रॉब्लम आ रही है नॉइज की वो क्लियर हो जाएगी। तो चलो ये मैंने सेटिंग कर दी। अभी मैं क्लिक करता हूँ रेंडर पे और देखते हैं कि हमारा रेंडर कैसा आता है। ओके, मैं यहाँ पे रेंडर पे क्लिक कर लेता हूँ। ओके, तो इमेज रेंडर हो रहा है अपना। तो फिर होने देते हैं। इसके बाद हम कंपैरिजन करेंगे इसके और उसके अंदर कि कितना डिफरेंट आया। सिर्फ ये तीन सेटिंग की हमने और तीन सेटिंग के अंदर अपने को कितना डिफरेंट मिला इसके अंदर। ठीक है, तो होने देते हैं। ओके, तो हमारे पास अभी फाइनल रेंडर आ चुका है। तो इसको भी मैं सेव कर लेता हूँ और फिर हम करेंगे इसकी कंपैरिजन।
ओके, हो गया ये। अभी चलता हूँ मैं यहाँ पे। तो देखिए, इस इमेज को आप देखिए और एक इस इमेज को देखिए। आपको जो डॉट डॉट दिखाई दे रहे हैं उसमें नहीं दिखाई देंगे, और इसके अंदर देखिए आप। देखिए, ये नॉइज वाला इमेज है। इसके अंदर आपको नॉइज कितनी दिखाई दे रही है आप देख सकते हैं। और एक ये विदाउट नॉइज है, जो हमने 3 सेटिंग की है उसके बाद में जो अपने को जो इमेज मिला है वो देखिए। यदि हम देखें इन दोनों के कंपैरिजन में, तो ये अपने को बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है और इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है इसके कंपैरिजन के अंदर में। तो आपको समझ आ गया होगा कि डिनोइजर का क्या फ़ायदा है। यदि आप डिनोइजर ऑन करते हैं तो काफ़ी आप नॉइज़ को कंट्रोल में कर सकते हैं और नॉइज़ लिमिट कम रख सकते हैं। ओके, तो यदि आपको कोई भी यदि डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं मेरे को। और यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।